हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। अगर आप लोग लैपटॉप में फ़ैन का साउंड आ रहा है तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे फ़ैन के साउंड को कैसे फिक्स करें, कैसे ट्रबल शूट करें। फ़ैन का साउंड आने का दो कारण हो सकता है। पहला कारण है आपके फ़ैन में बहुत दिन से यूज़ करने के बाद उसमें धूल मिट्टी जम जाता है, उसके लिए इसका फ़ैन का वेट बढ़ जाता है और सर्कुलेट करने में थोड़ा दिक्कत होता है, इसके लिए इसका साउंड बढ़ जाता है। और दूसरा कारण हो सकता है धूल मिट्टी के साथ इसका फ़ैन का जो बियरिंग है वो ख़राब हो सकता है या वाइब्रेट कर सकता है, इसके लिए फ़ैन का साउंड आ सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए, तब आप लोगों को पता चलेगा मेरे लैपटॉप में फ़ैन का जो साउंड था वो मैंने कैसे सॉल्व किया है। चलिए ये वीडियो देखते रहिए। और मेरी तरफ से आप लोग को एक टिप्स है कि आप लोग जब भी लैपटॉप यूज़ करेंगे सरफेस और लैपटॉप के बीच में गैप रहना चाहिए, तभी जाके जो ठंडी हवा है वो सर्कुलेट कर सके और आपका जो फैन का मूवमेंट है वो अच्छी तरह से कर सके। तो फ्रेंड्स, जैसे आप लोग वीडियो में देखे, मेरा जो लैपटॉप का फ़ैन था वो बहुत गंदा हो गया था, धूल मिट्टी चिपक गया था। वो क्लीन करने के बाद वो हल्का हो गया है और मेरा लैपटॉप का फ़ैन का जो नॉइज़ था वो बहुत गुना कम हो गया है। लेकिन मेरे लैपटॉप का फ़ैन धूल मिट्टी क्लीन करने के बाद भी थोड़ा प्ले हो रहा है, तो इसका प्रॉब्लम है कि इसका फ़ैन का जो बियरिंग है वो लूज़ हो गया है, इसके कारण इसका साउंड थोड़ा अभी भी है। जब भी इसका नया फ़ैन आ जाएगा तब मैं इसको इंस्टॉल करके एक वीडियो बनाऊंगा और उसका परफॉर्मेंस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मेरे चैनल में आप लोग नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।